हेलो गाइस, तो आज एक ख़तरनाक वीडियो लेकर के फिर से मैं आ गया हूँ। तो गाइस आज की वीडियो में इस एम्पलीफायर को ओवरलोड पे चलाने वाला हूँ। तो गाइस इसका पूरा वीडियो है रिव्यू का, तो जाके देख सकते हो अगर आपको देखना रहेगा। तो आज की वीडियो में बस इसका साउंड टेस्ट होगा, वो भी ख़तरनाक लेवल पे। तो गाइस इस एक्सपेरिमेंट या फिर इस साउंड टेस्ट में ये ख़राब भी हो सकता है। हमारा जो स्पीकर में यूज़ करूँगा वो भी ख़राब हो सकता है। तो इसको घर पे ट्राई करने की कोशिश मत करना। फिर अगर आपका एम्पलीफायर ख़राब हो गया तो फिर मुझे मत कहना कि भाई हमारा एम्पलीफायर ख़राब हो गया। तो गाइस ये है 3055 का एडोबॉस या पता नहीं क्या है, जो भी हो। इसको हम जो है गाइस इसमें 12 इंची सबवूफर चलाऊंगा इसमें। अभी मजा आएगा ना, 250 वाट का। तो गाइस जैसे कि मैंने कहा कि इसमें एम्पलीफायर भी ख़राब हो सकता है। ये वीडियो आप लोगों के दिखाने के लिए ही बना रहा हूँ। तो मुझे इस वीडियो पे 1000 लाइक चाहिए। अभी कैसे करोगे मुझे नहीं पता, मुझे बस चाहिए 1000 लाइक तो चाहिए। तो कौन सा सबवूफर यूज़ करूँगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले माइक को रख देते कहीं पे, यहीं पे रख लेता हूँ, क्या दिक्कत है। तो गाइस ये है वो सबवूफर, क्योंकि अभी मेरे पास यही अवेलेबल है। तो गाइस ये है डिवाइन ऑडियो का 12 इंच 250 वाट का सबवूफर, जो कि अच्छा बचता है इसकी बजट के हिसाब से, जिस प्राइस पॉइंट पे ये आता है। तो इसका भी वीडियो चैनल पे है, जाके देख सकते हो। और अगर किसी को ये ख़रीदना है तो इसका बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो अगर आपको अगर आप वहाँ से ख़रीदते हो तो हमें भी थोड़ा बहुत कमीशन मिल जाता है। तो गाइस इसको हम चलाएंगे इसके साथ। वैसे इसको जो है मैंने 500 वाट के एम्पलीफायर पे भी चलाया था 60 या 70% वॉल्यूम खोल के, तो कोई दिक्कत नहीं आई थी, तगड़ा बज रहा था। और मैंने इसको बजाया था आहूजा एम्पलीफायर के साथ। तो आहूजा का एम्पलीफायर कैसा रहता है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। तो उस वीडियो भी वो वाला वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगा, देखना रहेगा तो जाके देख सकते हो, ठीक। तो चलिए गाइस इसको लगाएंगे, लेकिन इसको हम गाइस उल्टा लगाएंगे, रिवर्स। ये जो है ये कैबिनेट की बाहर रहेगा और ये जो इसका मुंह है ये कैबिनेट के अंदर की तरफ रहेगा। तो इससे क्या होता है, इससे आपका वाइब्रेशन जो है वो बढ़ जाता है। हाँ, लेकिन इससे जो है आपका बेस का लॉन्ग थोड़ा ख़त्म हो जाएगा, ज़्यादा दूर तक आपका बेस नहीं जाएगा अगर आप इसको उल्टा लगाते हो। तो चलिए लगाते हैं, आप सब्सक्राइब कीजिए। सो गाइस यहाँ पे हमारा मेरा जो प्लान था वो प्लान फुस हो गया। वो क्यों? प्लान ये था कि इसको मैं उल्टा लगाऊंगा रिवर्स, ठीक। लेकिन रिवर्स नहीं लग पाया, क्योंकि मेरे पास जो स्क्रू थे स्क्रू हैं वो इतने बड़े नहीं हैं कि इसके आर पार जा सके, यहाँ तक पहुंच सके। एक मिनट आपको मैं प्रैक्टिकल दिखा देता हूं, क्योंकि यार आप लोगों को समझ तो आती नहीं। समझ आती तो भाई अब तक मेरा तो 1 लाख सब्सक्राइबर हो जाते हैं। ये आप देख सकते हो, अगर मैं इसको उल्टा लगाता, ये गिर क्यों जा रही है, ये आप देख सकते हो, अगर मैं इसको उल्टा लगाता ये यहाँ तक आ रही है, ठीक। तो उल्टा लगाना पॉसिबल नहीं था, उसके लिए इससे भी बड़ा स्क्रू चाहिए था। तो मेरे पास नहीं है, तो मैंने इसको सीधा ही लगा दिया और इसको एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट भी कर दिया है। दिखा भी देता हूँ, ये आप देख सकते हो, ये लगा हुआ है, ये वाला ये यहाँ पे लगा हुआ है हाई फ्रीक्वेंसी कट ऑफ का एक घरेलू लो पास फिल्टर, लेकिन काम करता है गाइस।
और ये फर्स्ट ऑर्डर है, आपको भी मालूम रहेगा क्रॉसओवर के बहुत सारे ऑर्डर्स आते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो जितना आप ऊपर लेवल पे जाओगे कंपोनेंट बढ़ता रहेगा, लेकिन ये फर्स्ट ऑर्डर है लेकिन काम करता है तो मैंने लगा के रखा है। तो ये इसके पीछे जा रही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। और हाइस के लिए ये लगा हुआ है डिवाइन ऑडियो का 10 इंची 150 वाट का है। तो मतलब कि फुल ओवर मतलब फुल ओवरलोड पे ये चलने वाला है। ये वाला एम्पलीफायर कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है डीडी का, इन पे तो मुझे रत्ती भर भी भरोसा नहीं है। तो मैं ऑन कर लेता हूँ एम्पलीफायर को, ब्लूटूथ यहाँ पे देख सकते हो आप। तो अभी जो है ब्लूटूथ को लगाएंगे, तो ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेते हैं गाइस। आप लोग जो है हेडफोन लगा लीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस ये जो है सबवूफर का चैनल है। सो गाइस ये था इसका साउंड टेस्ट। अभी ज़्यादा नहीं सुना सकता था क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है सॉन्ग्स पे। तो ये इसका साउंड टेस्ट था, इसने इसको बजा दिया। अभी बजाने को तो गाइस बजा देगा, जैसा कि 44-40 पे भी मैंने इसको बजाया था तो वो उसने भी जो है बजा दिया। तो साउंड आपको मतलब बेस, जो लो बेस होता है सबवूफर जिसके लिए यूज़ किया जाता है लो बेस वाइब्रेशन, तो उस लेवल का परफॉर्मेंस तो इससे नहीं निकलेगा। ये पहले भी मैं बोल चुका हूँ, ट्रांजिस्टर बहुत ज़्यादा हीट हो गए हैं। तो गाइस अभी नेक्स्ट वीडियो में इसको पूरा अपग्रेड करेंगे। तो आप जो है कमेंट करके बताइए कि कौन सा ट्रांजिस्टर के साथ इसका जो है अपग्रेड किया जाए। इसके साथ गाइस ये भाई मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है तोशिबा C5198, इसको लगाऊं या फिर मतलब कि इसके साथ अपग्रेड किया जाए, या फिर ये 5200 के साथ अपग्रेड किया जाए। तो आप जो है कमेंट करो, जिसके साथ बोलोगे उसके साथ जो है गाइस इसको मैं अपग्रेड कर दूंगा, मतलब लगा दूंगा। तो कमेंट कीजिए कौन सा लगाया जाए। तब तक के लिए गाइस वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, कोई बात नहीं।